एक राजा के राज दरबार में एक आदमी आया और बोला, मैं पारखी हूं, मुझे आप नौकरी पर रख लीजिए। राजा बोला, नौकरी पे तो रख लूंगा, पर तनख्वाह 1 रुपए नहीं दूंगा, सिर्फ 1 पाव गुड़ और घुंघरे मिलेंगे। पारखी बोला, ठीक है हुजूर। कुछ ही दिन बाद राजा एक घोड़ा खरीद कर लाए। उन्होंने पारखी से पूछा, बताओ इस घोड़े के बारे में क्या कहते हो। पारखी बोला, हुजूर ये घोड़ा है ही नहीं, ये तो गाय है। राजा चौंक गए। उन्होंने घोड़े बेचने वाले को बुलाया। उसने कहा, साहब बात तो सही है तो घोड़ा ही, लेकिन बचपन में ही इसकी मां मर गई थी, इसे गाय का दूध पिलाया गया था, इसलिए इसकी आदतें गाय जैसी है। राजा ने हैरानी से पारखी से पूछा, तुम्हें यह सब कैसे पता चला। पारखी बोला, हुजूर जब ये चल रहा था तो नीचे मुंह झुकाकर घास खा रहा था, घोड़ा हमेशा ऊपर गर्दन उठाकर खाता है, मैंने इसकी आदतों से पहचाना। राजा खुश होकर बोले, आज से तुम्हें आधा किलो गुड़ और आधा किलो घुंघरे मिलेंगे। कुछ दिन बाद राजा ने फिर